हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं रिव्यू लेकर आया हूँ TDS 7265 IC बेस्ड 2.1 एम्पलीफायर किट जो कि 100 वाट का है। आज हम देखेंगे इसकी साउंड टेस्टिंग और इसकी क्वालिटी कैसी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कनेक्टर जो है 12012 5 एम्पेयर के लिए है AC सप्लाई, और यहाँ पे आउटपुट होगा DC 5 वोल्ट। और ये बेस का यहाँ पोटेंशियोमीटर लगेगा, यहाँ ट्रेबल, यहाँ मेन वॉल्यूम और यहाँ लेफ़्ट राइट ऑडियो इन है। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है। और यहाँ पे लेफ़्ट और राइट स्पीकर का आउटपुट है, और यहाँ पे इनबिल्ट पोटेंशियोमीटर दिया गया है जिसको प्रीसेट भी बोलते हैं। यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं वॉल्यूम को। और यहाँ पे डायोड 3 एम्पियर का था, मैंने यहाँ पे 6 एम्पियर का लगाया है क्योंकि ये बोर्ड 5 एम्पियर से चलेगा, तो यहाँ पे 6 एम्पियर का होना ज़रूरी है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे सबवूफर आउटपुट है जो कि 50 वाट का है, और लेफ़्ट राइट 25 वाट का है। यह इसकी बैक साइड है, काफ़ी नीट एंड क्लीन है, और इसमें फ़ैन ज़रूर लगा है। यहाँ पे मैंने बताया यहाँ पे सबवूफर लगेगा। इसकी साउंड टेस्ट भी देखेंगे। ये कुछ कनेक्टर मिले हैं उसके साथ जो मैं आपको बताता हूँ कहाँ पे लगेगा, कहाँ पे कनेक्ट करना है इसे। ये मेन वॉल्यूम का यहाँ पे होगा 100K का, ये मैंने लगा दिया। और यहाँ पे ये ट्रेबल का होगा, मैं लगा रहा हूँ। और ये हमारा सिंगल हो गया 3 पिन बेस का जो कि सबवूफर को कंट्रोल करेगा। ये मुझसे एक टूट गया था, ये मैं लगा दे रहा हूँ यहाँ पे। ये हमारा मेन वॉल्यूम है, और ये हमारा ट्रेबल है लेफ़्ट राइट चैनल के लिए, और ये हमारा सबवूफर के लिए है। यहाँ पे आप सबवूफर स्पीकर 40 वाट से लेकर 50 वाट के बीच में यूज करें 4 ओम के लोड पर। और लेफ़्ट राइट स्पीकर 30 वाट का भी यूज कर सकते हैं, या 20 वाट का भी चलेगा। और यहाँ पे ट्रांसफार्मर हम लोग यूज करेंगे 12012 5 एम्पियर। ये मैंने लोकल मार्केट से बनवाया है कॉपर में ऑर्डर देकर, जो कि काफ़ी हैवी है। आप इसमें 5 एम्पियर से नीचे ना यूज करें क्योंकि साउंड क्वालिटी वैसी नहीं मिलेगी। देख सकते हैं आप ट्रांसफार्मर की फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है। ये हमारा 12012 है, और नीचे इसके 220 वोल्ट इनपुट है। आइए इसका कनेक्शन करते हैं और देखते हैं साउंड टेस्ट कैसी है। ये मैंने ऑडियो इन के लिए खुद बनाया है ऑक्स। मैं ऑक्स से ही ऑडियो इन करूँगा इसमें फ़ोन से कनेक्ट कर। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए इसकी साउंड टेस्ट देखते हैं। मेरे पास अभी छोटे स्पीकर नहीं है। Kids screaming in the cradles, profanities. I see going through ice covered in cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. You tonight.